हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन में कैमरा क्लिक साउंड कैसे बंद करेंगे। ओके, यानी कि जब आप लोग अपने फ़ोन में कैमरा से कोई भी फ़ोटो वगैरह कैप्चर करते हैं तो वो जो उस टाइम जब आप फ़ोटो कैप्चर करते हैं तो वहाँ पे एक साउंड बजता है कि आपने फ़ोटो यहाँ पे क्लिक कर लिया है। तो इसको आप लोग यहाँ पे कैसे बंद करेंगे, तो इसके बारे में मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो इसको जो है आपको सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पे सबसे पहले सेटिंग को ओपन कर लेना है और उसके बाद फिर यहाँ पे आप लोगों को नीचे की ओर आना है और यहाँ पे आप लोगों को एप्लीकेशन का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप लोग उसको क्लिक करिए और उसके बाद फिर यहाँ पे आप लोगों को सिस्टम ऐप सेटिंग में आ जाना है। सिस्टम ऐप सेटिंग में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कैमरा का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो आप लोग यहाँ पे कैमरा वाले ऑप्शन में क्लिक करिए और जब आप लोग कैमरा वाले ऑप्शन में क्लिक कर लेंगे तब आपको यहाँ पे नीचे की ओर जो है शटर साउंड का ऑप्शन आता है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं शटर साउंड का ऑप्शन आ रहा है, तो आप लोग उसको जो है डिसेबल कर दीजिए। जैसे ही आप लोग यहाँ पे इसको डिसेबल करेंगे तो अब आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन में कोई भी फ़ोटो वगैरह आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो उस टाइम आपके फ़ोन में साउंड नहीं बजेगा। ओके, तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन में इसको सेटिंग कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।